यार इसका हेड सिलेंडर और जो है ना कारपेटर फटाफट मेरे को गाड़ी ने सही बता रही है उसके गाड़ी को ऐसा काम नहीं करते, ऐसा काम नहीं करते भाई। नहीं यार अकल आ नहीं ऐसा काम नहीं करते, गाड़ी बिल्कुल ओके नहीं, खोल के दे दे खाली कुछ कलाल का काम करते हैं, ऐसा काम नहीं तो हम भी तो मेहनत करते हैं उस्ताद, हम चोट नजर आ रहे हैं, ऐसा काम नहीं करते चोरी करिए मैंने कभी जिंदगी भाई, हम ऐसा काम करते ही है भाई, गाड़ी बिल्कुल ओके बता दिया सही गाड़ी तो खाली हेड खोलते सिलेंडर खोलते और ये कारपेटर से ऐसा काम नहीं करते। बता दो चोरी गाड़ी है ना भाई, हमारी भी चोरी है गाड़ी। अगर मैं यहाँ से चले जाऊँ कोई मसला तो नहीं है, जाने तो दोगे? कंपास बुला लेते, मोबाइल बुला लेते, चोरी गाड़ी है ना, हमारी भी चोरी हुई है, चोरी कहाँ से करिए भाई क्या हुआ करिए भाई, बोलते चोरी की गाड़ी में बोले चोर नजर आ रहे हैं तुम्हें यार। चोरी बात है, मेरी भी चोरी हुई है ना यार। मैंने इसको बोला तेरे को सिलेंडर कारपेटर हेड दे दे, अब बोलते चोरी की गाड़ी है। मैंने बोला यार गलती हो गई, गलती से चोरी कर ली, लेकिन थोड़े पैसे तू रख लिए, थोड़े पैसे काम करते ही नहीं यार, दलालों कमाते मेहनत करते भाई। हाँ चलो फिर मैं चला जाऊँ, वन पाइप बुलाने रुको ना, कहाँ है लोग, वन पाइप बुला दो, मोबाइल गलती हो गई यार, मैं तो बड़ा फोन कर देते भाई, गलती हो गई, वन पाइप नहीं भाई, चोरी गाड़ी है ना यार, गलती हो जाती है यार। मोबाइल बुला लेते, वो आएगी आपको ले आएगी। दे दो यार मेरे को मसला नहीं। नहीं बुला लेते आपका भाई, एक चार्ज दे दो यार, गलती हो गई यहाँ मोबाइल पर। बुला लेते भाई, मोबाइल को बुला लेते। अच्छा एक मसला है सर, पता है कि इस गाड़ी की चाबी भी नहीं है मेरे पास, मैं लाइक वो लगा के भाई ये बनाने को चाबी नहीं है। हाँ तभी गाड़ी होती है, मैं मजाक कर रहा हूँ, वेट हो रहा है। नहीं वही मजाक कर रहा हूँ, हाथ हिला के यार।